हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो है ऑल अबाउट फूड। सो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ मेरी मॉम की बनाई हुई एक बहुत इजी बहुत सिंपल वेज रेसिपी। ये सारे व्यूअर्स के लिए है जो हेल्दी स्नैक्स प्रेफर करते हैं खाना। ये रेसिपी बहुत ज़्यादा हेल्दी, बहुत यम्मी, बहुत सिंपल चुटकियों में बनने वाला है। सो लेट्स चेक इट आउट। ये रेसिपी है क्या और कैसे बनता है। तो सबसे पहले हमने ये सोयाबीन को भिगो के रखा हुआ है। इसको हमने 1 आवर भिगो के रखा है और इसको अभी हम डालेंगे मिक्सर में। इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट, अब इसको हमें 15 टू 20 सेकेंड्स के लिए ग्राइंड कर लेना है। इफ़ नीडेड थोड़ा वाटर भी डालना है और इसको ग्राइंड करना है। ग्राइंड होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको पूरा पेस्ट नहीं बनाना है, इसी स्ट्रक्चर में रखना है। अब इस सोयाबीन वाले पेस्ट में हमें ऐड करना है 2 बड़े बॉइल्ड पोटैटोज़ जो हमने पहले से बॉईल करके रखा हुआ है। अब इसको अच्छे से स्मैश करना है सो दैट दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। ये हमने कुछ मसाले लिए हैं। मसालों में हमने लिया है करी पाउडर, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, गरम मसाला और हल्दी। और हमने लिया है ये बेसन और कॉर्नफ्लावर। और वेजेस में हमने लिया है ये फाइनली चॉप्ड अनियंस और ये फाइनली चॉप्ड गार्लिक, ग्रीन चिलीज और कोरिएंडर। अब हमें अपने पोटैटो और सोयाबीन वाले मिक्सचर में एक एक करके सारे वेजेस ऐड कर देने हैं। अनियंस, कोरिएंडर, ग्रीन चिली और गार्लिक सब इसमें मिक्स कर देना है। अब हमें इस मिक्सचर में ऐड करना है 4 to 5 टेबलस्पून ऑफ बेसन, 2 to 3 टेबलस्पून ऑफ कॉर्नफ्लावर, a pinch of turmeric, pinch of salt according to taste, some red chili powder, 1 teaspoon curry powder and 1 teaspoon गरम मसाला। अभी सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और आफ्टर मिक्सिंग हमारा ये मिक्सचर रेडी है। अभी हमने पैन गरम करके इसमें 2 से 3 चम्मच ऑयल डाला है। आप चाहे तो इससे कम ऑयल भी डाल सकते हैं इसको और हेल्दी बनाने के लिए। अभी अपने हाथ से इसको टिक्की जैसा शेप बना के पैन में एक एक करके डालना है। फ्लेम कम कर दो। अभी इसको दोनों तरफ से मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है सो दैट ये अंदर से अच्छे से पक जाए। तो ये सोयाबीन आलू टिक्की हमारा रेडी हो चुका है। इसको हम प्लेट में निकालेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ऊपर से थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल करके इसको प्लेट में सर्व करना है। So look how delicious, how yummy it looks. So अभी आप लोगों ने देखा एक सिंपल रेसिपी यूजिंग सोयाबीन जो कि बहुत ज़्यादा प्रोटीन से भरा हुआ है और
स्पेशली मेरे सारे वेजिटेरियन फ्रेंड्स जो नॉनवेज नहीं खाते उनके लिए तो ये मस्ट ट्राई रेसिपी है। ज़रूर ट्राई करें घर पे। ये एज ए स्नैक्स, एज ए स्टार्टर खा सकते हैं। और आपको पसंद आए तो ज़रूर वीडियो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।